नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का हमारे आयुर्वेद औषधि चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मैं आज बताने वाला हूँ कि अदरक से कितने फ़ायदे हैं। अदरक देखिए एक ऐसा सामग्री है जो कि हर लोगों के घरों में मिलता है और इसके खाने के तरीके जाने कैसे इसको इस्तेमाल किया जाता है, जो खांसी के लिए बहुत ही लाभकारी होता है। अदरक के सेवन के खांसी का इलाज किया जा सकता है। इसके लिए क्या करना होगा कि अदरक के छोटे छोटे टुकड़े काट लें, जो कि साइज में मटर के दाने के बराबर होना चाहिए। छोटे छोटे टुकड़े को तथा तेल डालकर तवे पे भून लें। भूनने के बाद 2-3 पीस मुंह में डालकर चूसें और ऐसे को चूस कर थूक दें। नुस्खे सुबह और शाम जरूर लीजिए। आजमाया हुआ नुस्खा है दोस्तों। अदरक के जूस बनाकर भी ले सकते हैं, लेकिन जूस आधा टी कप थोड़ा नमक डालकर लीजिए। इससे भी लेने से खांसी ठीक हो जाएगा और ये बहुत ही लाभकारी माना जाता है। और इसमें बताया गया है कि अगर आप जूस जो है इसका बनाएगा बिल्कुल फ्रेश और हाफ कप ही लीजिए, इससे ज़्यादा नहीं। अदरक में एंटी फंगल, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीसेप्टिक, एंटीबायोटिक, एंटीवायरल एवं एंटीशिव के गुण पाए जाते हैं, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभकारी हैं। दोस्तों, अगर आपको कैसी भी खांसी हो, अगर आप ये सेवन जरूर करते हैं तो एक हफ्ते में आपको फ़र्क नज़र आएगा। और इसमें दोस्तों बताना कि अदरक में विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन ई और बी पाए जाते हैं तथा मैग्नीशियम, फास्फोरस, सिलिकॉन, पोटेशियम, सोडियम, आयरन, कैल्शियम, बीटा कैरोटीन का अच्छा स्रोत है। और दोस्तों, ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब